हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। तो मु आज आसी भीमकुंड। तो भीमकुंड बुलिया सहित तार जो चतुर्पार्श्व अच्छी ता बुलि तार देखी मुझे देखी आपको देखी। तो आसतु आज भीमकुंड बुली जावा। तो यहाँ आपने देखिपे यहाँ जो भीमकुंड एरिया भोजी करवा एरियाटा जोटि कि सब जगार पिंडी अच्छी जोटा कि आप एडवांस बुकिंग भी करेंगे ना आसिले बुकिंग करेंगे। तो फ्री एरिया भी अच्छी किसी स्थान में आप फ्री एरिया मजा मस्ती करेंगे, भोजी भी करेंगे। तो बहुत किसी करेंगे, किसी असुविधा ना। यहाँ लिखाई देखो भोजी पिंडी लिखाई। तो वीडियोर क्लीयरिटी कम थी आप जापर नी भोजी पिंडी लिखाई, पार्किंग एरिया लिखाई। तो ये विभिन्न अच्छी आप आसिले निहाती मजा मस्ती करेंगे। तो यहाँ जो आसी केउझर जिले में जाऊँगी किंतु केउझर और मयूरभंजर जो दुईटा जिला अच्छी तार बॉर्डर में जाऊँगी। तो यहाँ गोटे भल पिकनिक स्पॉटे। तो आपण मैंने आसबे निहाती देखिए, एंजॉय करेंगे। मुझे जहाँ भी एंजॉय करी, जहाँ भी देखी आपण मान सहित सेयार करी। तो आसतु आज जा जो भीमकुंड अच्छी बुली जावा। यहाँ आपने देखिपे जो वेलकम टू भीमकुंड लिखाई। तो भीमकुंड वाच टावर लिखाई। तो ये टावर को जाकि आप भीतर थी दृश्य गुड़ देखिपारे। मुझे जस्ट एवं गोटे टिकटे करके भीतर को पशि आसली। तो टिकट जनका अच्छी 10 टଙ୍କା लेखा। तो आपने टिकट करेंगे देखिए टिकट टी आम जेहेतु 3 जन ए अच्छु तो 30 टଙ୍କା दे आसचु। तो आपने टिकटे करके भीतर को आसबे। जो एंट्री गेट्रे प्रथम प्रवेश करवा टी आगू आसबे गोटे वेटिंग हॉल अच्छी जोटा कि आगे यहाँ देखिपी। तो खरा दिन लोक मैंने कौन करती ना जो टावर अच्छी से टावर उपर उठी जो भीमकुंडर चारिपाखे दर्शन करती। जोड़ा बैतरणी नदी जाइए, बहुत बड़ बड़ पत्थर शिलाखंड गुड़ी अच्छी से देखती। तो यहाँ है आमर वेटिंग हॉल। ये आग दिखे आम जीवु देखिपे भीतर दे चाहिए टी दिशुची जो टावर टी। तो यहाँ है वेटिंग हॉल। खरा दिन लोक मैंने आसिक विश्राम करती। तो आम किंतु आगू जा जो टावर 10 टଙ୍କା दी आसिलु। से टावर देखो बहुत सारा लोक मैंने छिड़ाई जो बैतरणी नदी सहित झरणा जो नदीर पानीटा जाऊँ झरणा सदृश तार दृश्य समस्ते उपभोग कर। तो आपने आसबे निहाती देखिए, मत तो बहुत भल लगुच। मोर सब सांगसाथी मैंने आसुँच। तो आपण मैंने भी आसिले देखिए। तो आसतु मुझे जहाँ देखुची आपन को कैमेरा साहाय्य देखा। तो जो टावर उपर उठा सहित प्रथम फ्लोर से टावर उपर को जी तार जो टावर फास्ट फ्लोर बुली चतुर्पार्श्व देखा सहित ता ऊपर फ्लोर ता ऊपर। तो फास्ट सेकेंड दुईटा फ्लोर अच्छी। तो दुईटा फ्लोर बुली देखेबी। तो आसतु जो ये टावर ऊपर रही केमिति कौन जो बैतरणी नदी सहित देवकुंडर दृश्यटी को मुझे देखेबी। तो चलते ए देवकुंडर दृश्य देखी जा।
जो भीमकुंड अच्छी समस्ते कहते कि जगटा ना जो भीमकुंड दिखाई ये जो देखुं आप बैतरणी नदीर पानीटे आसूसी जो पथर पाखापाख दे जो झरणा भाया लगुच तो मुझे आपको जूम कर देखा यहाँ जो भीमकुंडटे मैंने भीमकुंड ये जगटी को ही भीमकुंड कहुए। तो नदीर जो आम ए पाखे अच्छु से पाखे बहुत सारा लोक अच्छा तेणु दुई पट जाक पिकनिक स्पट। तो आम जेहेतु घटगाँ तारिणी पटे आसिलु ए पाखे रही देखुचु मझे जावाई गोटे पोल रास्ताटे अच्छी। तो यहाँ वर्षा दिने ये पानी बहुत फुल हो जाए और प्रखर बेगर पानी चली थाए जेहेतु एटा खरा दिन तेणु पानी कम अच्छी। तो यहाँ आप तले देखिए गोटे सेल्फी पॉइंट। तो ये भाव में यार चतुर्पार्श्व अच्छी आपने आसिले बहुत भल लगे जेहेतु मोर एटा छोट मोबाइल कैमेरा भ्यूटा जीटा पारी भल देखा आपको देखा कि आप निजे आसिले देखिए पूरा प्राकृतिक सौंदर्यतार भरीपूर्ण अच्छी जोटा कि आपको बहुत भल लगे। तो आपने आसतु निश्चित देखूँ। तो आगक वीडियो देखूँ बहुत किसी इंटरेस्टिंग जगह गुड़ाक अच्छी जोटा कि मुझे बुली तार भ्यू अच्छी आपको सेयार कर। तो आप आसतु आगक आहरी बहुत सारा अच्छी आप भ्यू मुझे सेयार कर देखी जावा।
भीमकुंड से भीमको ये देखो गोटे सीमेंट बनाई पाखापाखि 30 फुट उच्चरे नदीर एपाखरे गोटे भीम अच्छा से पाखर आउ गोटे भीम अच्छा तो ये एपटर हाथ बढ़ी सी नदी आर पाख कूलर एपट को हाथ बढ़ी दीटा भीम आप देखिपारे एपटर जेहेतु मुझे भीम देखली नदीर आर पटर आउ गोटे भीम अच्छी। तो आपने देखिए तो ये सब बहुत बड़ बड़ पत्थर अच्छी जोटा कि माइनस्टोन गुड़ाक ये पत्थर गुड़िक नहीं आम जो मार्बल टाइल कौचु कटा जाऊँगी तो बहुत सारा पत्थर आउटा वर्षा दिन बहुत पानी हो जाए तो देखिए तो ये गोटे पत्थर उठाऊँगी ये पत्थर गुड़ा पूरा बहुत प्लेन हो जाए पूरा तेल भाया चिकन दिशुची कहीं जो वर्षा दिन अधिक पानी होता है तो पानी पड़ी घूर्णी घूरी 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 तो बहुत छोट छोट होता है जो पत्थर गुड़ कटी कटी भांगी भांगी छोट छोट हो जाए तापर धीरे धीरे 100 वर्ष पर बाली गड़ी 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 गुड़ी गुड़िक तो लास्ट बाली परिणत होता है तो सही कथाटी मुझे वॉइस मोर कटि जाइए बैकग्राउंड में कहीदि तो चलतु यहाँ टोटाल उपर पूरा बैतरणी नदीटा जो भीमकुंड अच्छी पूरा आप देखिए पूरा माइनस्टोन पूरा खଣି एरिया कहले भी चले यहाँ गोटे
ତ ଆପଣମାନେ ଆସିବେ ଫଟୋ ଉଠାଇବେ, ଭଲ ଲାଗିବ। ତ ଏବେ ନାହିଁ ସୂର୍ଯ୍ୟ ଅସ୍ତ ହେବାକୁ ଗଲେନି, ତ ଆମେ ଆଉ କିଛି ସମୟ ଏଠି ବୁଲାବୁଲି କରିକି ପଳେଇଯିବୁ। ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯଦି ଭୀମକୁଣ୍ଡଟା କେମିତି ଲାଗିଲା କ'ଣ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିଲେ, ତ ଆପଣମାନେ ନିହାତି ମତାମତ ସେୟାର କରିବେ। ତ ଆପଣମାନେ ଆସିକି ମଧ୍ୟ ଏଠି ବୁଲାବୁଲି କରିବେ। ତ ଏଇଟା ଭଲ ଗୋଟେ ପିକନିକ୍ ସ୍ପଟ୍ଟେ। ତ ମୁଁ ଆସିଲି, ମୋତେ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗିଲା। ତ ଲାଷ୍ଟରେ ଆମର ଯେଉଁ ବହୁତ ସାରା ଷ୍ଟାଫ୍ ମାନେ ଆସିବେ, ସେମାନେ ସବୁ ମିଶିକି ଆମେ ଫଟୋ ଉଠାଇବୁ। ତ ଉଠେଇକି ଘରକୁ ରିଟର୍ଣ୍ଣ କରିବୁ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ସେଲ୍ଫି ପଏଣ୍ଟଟା ଅଛି, ଯେଉଁ ଟାୱାରରେ କି ଏଇଟା ସେଲ୍ଫି ପଏଣ୍ଟଟା ଲାଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ପାଇଁ ଆଉଥରେ ଆସିଛି। ଯେତେ ଦେଖିଲେ ବି ଆଉଥରେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା ହେଉଛି। ତ ଆମେ ଥରଟେ ଟିକେଟ୍ କଲେ ବାରମ୍ବାର ଆସିପାରିବୁ। ଯେହେତୁ ଆମେ 3 ଜଣ ସାଙ୍ଗ ଏଠି ଆସିଥିଲୁ, ତ ସେଇ ଟିକେଟ୍ଟିକୁ ଦେଖି ଆଉଥରେ ଭିତରକୁ ପଶି ଆସିଲୁ। ତ ସନ୍ଧ୍ୟା ସମୟରେ ଆଉଥରେ ଭ୍ୟୁଟେ ଦେଖିବା ପାଇଁ। ତ ସକାଳ ଆସିଲୁ, ଭୋଜି କରି ଖାଇସାରିଛୁ। ତ ତା'ର ଭିଡ଼ିଓ ମୁଁ ବହୁତ କମ୍ ସମୟ ଭିତରେ କିଛି କରିପାରିଲି ନାହିଁ। ତ ଗାଧୁଆପାଧୁଆରେ ଟାଇମ୍ ପଳେଇଗଲା। ଗାଧାଗାଧି କରିସାରିଲା ପରେ ଭୋଜି କରିଥିଲୁ। ତ ଭୋଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଆଉ କିଛି କରିପାରି ନାହିଁ। ତ ଭୋଜି ସରିଲା ପରେ ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳେ ଆଉ ଏ ଦୃଶ୍ୟଟି ଟିକେ ଦେଖିକି ଆମେ ବିଦାୟ ନେଉଛୁ ଭୀମକୁଣ୍ଡରୁ। ତ ଆପଣମାନେ ଏଠି ଆସିବେ, ମଜାମସ୍ତି କରିବେ। ତ ନିଜ ଆଖିରେ ଦେଖିବେ ବହୁତ ଭଲ ପ୍ରାକୃତିକ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟ ଅଛି, ଯେଉଁଟାକି ପୁରା ମାଇଲଷ୍ଟୋନ୍ ଏରିଆ ଭଳିଆ ଲାଗିବ। ବର୍ଷା ଦିନରେ ଅଧିକ ପାଣି ଥାଏ, ଅଧିକ ସୁ ହୋଇଥାଏ, ତେଣୁ ଆଉ ଟିକେ ଭଲ ଲାଗିଥାଏ। ତ ଏବେ ବି ମଧ୍ୟ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗିବ। ଆପଣ ଆସିବେ, ଫଟୋ ଉଠାଇବେ, ମଜାମସ୍ତି କରିବେ। ତ ବହୁତ ଭଲ ଏରିଆ, ଆପଣମାନେ ଆସନ୍ତୁ। ଯଦି ମୋ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଭଲ ଲାଗିଛି, ଆପଣ ଫାଷ୍ଟରୁ ଲାଷ୍ଟ ଯାଏଁ ଦେଖିଥିବେ, ତ ନିଶ୍ଚିତ ଭିଡ଼ିଓଟି ଆପଣଙ୍କୁ ବି ଭଲ ଲାଗିଥିବ। ତ ଆପଣମାନେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ କରିବେ, ମୋତେ ସପୋର୍ଟ କରନ୍ତୁ। ନେକ୍ସଟ ମୁଁ ଏଇଭଳି ଭାବରେ ଯେଉଁ ଜାଗାକୁ ଯିବି ଆପଣମାନଙ୍କ ସହିତ ଭିଡ଼ିଓ ସେୟାର କରିବି।